हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। मैं सुपर ऑडियो की ओर से आज आपके लिए लेकर आऊँ यामा का नेचुरल साउंड स्टीरियो कैसेट डेक। मॉडल नंबर है KXW321। काफ़ी पॉपुलर मॉडल है। अभी रिसेंटली मेरे पास आया भी था। ये मॉडल काफ़ी पॉपुलर है, अच्छी कंडीशन में आता है। जब भी आता है फुल वर्किंग ये पीस भी है मेरे पास। रिवाइंड, फॉरवर्ड, ऑटो रिवर्स, रिकॉर्डिंग वगैरह सब फुल वर्किंग में वीडियो में आपको करके दिखाऊंगा। पहले थोड़ी डिटेल बताता हूँ। इस साइड से मेन पावर ऑन हो जाएगा एंड यहाँ डोल्बी के लिए BC एंड ये ऑफ एंड ऑन। मोड के लिए डेक A के लिए एजेक्ट, प्ले, रिवाइंड, फॉरवर्ड, स्टॉप, ऑटो रिवर्स, एम सर्च एंड यहाँ डबिंग कर सकते हैं, नॉर्मल एंड हाई। ये डेक B के लिए प्ले, ऑटो रिवर्स यहाँ डायरेक्शन से कर सकते हैं एंड यहाँ रिवाइंड, फॉरवर्ड, ये स्टॉप के लिए, ये इसकी रिकॉर्डिंग पोस्ट के लिए, म्यूट सर्च के लिए, एजेक्ट के लिए। रिकॉर्डिंग लेवल इस साइड से अगर आप RC सॉकेट के थ्रू बैक साइड से करना चाहें तो। बाकी फ़ोन्स के लिए तो कोई कैसेट लगा के कराता हूँ चेक। यहाँ से करेंगे एजेक्ट, लगाते हैं कैसेट, ये प्ले बटन। ये डायरेक्शन, ये डोल्बी B एंड ये C, ये ऑफ। यहाँ से कर सकते हैं स्टॉप, यहाँ से रिवाइंड, डिस्प्ले में शो होगा आपको स्टॉप, यहाँ से फॉरवर्ड, ये स्टॉप। आइए अब दिखाता हूँ सेम कैसे लगाता हूँ। साइड B, प्ले। मेरी नजर से तुम देखो तो यार नजर वो आए, भोली सी सूरत, आंखों में मस्ती। साइड चेंज, यहाँ से करेंगे ये स्टॉप, ये रिवाइंड, स्टॉप, यहाँ फॉरवर्ड, स्टॉप। आइए अब दिखाता हूँ आपको रिकॉर्डिंग कैसे करनी है। रिकॉर्डिंग के लिए एक ब्लैंक कैसेट आपको इस साइड लगानी है जिसमें रिकॉर्डिंग लेना चाहते हैं, और जिस कैसेट में सॉन्ग है वो आप इस साइड लगा सकते हैं। ये नॉर्मल हाइट जो भी स्पीड से आप करना चाहते हैं आपको सिंपल प्रेस करना होगा बटन और ऑटोमेटिक यहाँ आइकन शो हो जाएगा और रिकॉर्डिंग आना स्टार्ट हो जाएगी। जाने क्या हो गया है मुझे दीवाना। यहाँ से करेंगे स्टॉप, जिसमें हिंदी सॉन्ग है वो कैसेट मैंने यहाँ से हटा दी। करते हैं यहाँ से थोड़ा सा रिवाइंड, ये स्टॉप एंड अब देखते हैं हमारी रिकॉर्डिंग कैसे आएगी। क्या हो गया है मुझे दीवाना। बस इतनी मैंने रिकॉर्डिंग करी थी आपको चेक कराने के लिए। अच्छी क्वालिटी की रिकॉर्डिंग आ रही है, आप हाई एंड नॉर्मल स्पीड दोनों से। बस ओनली सिंपल प्रेस करना आपको, रिकॉर्डिंग आना स्टार्ट हो जाएगी। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इसकी बैक साइड। देख सकते हैं गाइस, ये है इसकी बैक साइड। ये वोल्टेज सिलेक्टर है, यहाँ मॉडल नंबर KXW321 मेड इन मलेशिया का कैसेट प्लेयर है। ये इसके सीरियल नंबर है। एम्पलीफायर आपको यहाँ आउटपुट में अटैच करना है, और अगर आप इसमें RC केबल के थ्रू करना चाहते हैं रिकॉर्डिंग तो वो इस साइड यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए बता दूँ प्राइस। गाइस प्राइस बता देता हूँ, ये आपको मिल जाएगा 9000 ओनली। केवल 9000 रुपये में एक कैसेट प्लेयर आपको मिल जाएगा। रिकॉर्डिंग, रिवाइंड, फॉरवर्ड, स्टॉप, ऑटो, रिवर्स सब कुछ फुल वर्किंग है। मैंने आपको वीडियो में चेक कराया, अच्छी कंडीशन में।
तो चलिए जो भी भाई इंटरेस्टेड है लेना चाहते हैं आप मुझे इन्फॉर्म कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू प्रोडक्ट के साथ। थैंक यू।